कामना है, बधाई आपको. थैंक यू. फर्स्ट अपीयरेंस सोशली. नो, दिस नॉट माय फर्स्ट अपीयरेंस सोशली. हमारे से मीडिया से यस. Well, I think that's a long conversation, but I think most importantly, thank you all for all the love. It's been very, very magical. It's been very, very special, and we're so happy that we got to share it with all of you. And yeah, I'm happy to see all of you. Undisputed queen कहा गया है फिल्म इंडस्ट्री में. Now, आज बच्चों की तरफ से भी आपको सम्मानित किया जा रहा है. पहले तो आप undisputed queen को कैसे लेती हैं? No, I mean, it obviously feels, you know, it feels nice because it's a result of hard work. It's not something that has fallen in my lap. And I think aaj bachchon ko bhi main ye bhi kehne wali hoon ki work hard, believe in your dreams, and have fun while you're at it. You know, life is not only about coming first or you know, being at the top, but it's about having fun and enjoying the process. Are you over the month-long festivities that you had for the wedding? Are you over it? Are you still in that zone yet? Oh, hello. Hi. Well, I think marriage itself is a beautiful celebration. So while the, you know, I think the literal celebrations are done, at least from our end, but December anyway, I think, is a very, very festive time. I mean, of course, as a newlywed, you know, the celebration continues for a while. Deepika, yes. So, how are you planning to celebrate? And continuation for this? I don't know. I don't think we've planned anything as of now. I think, of course, right now we're looking forward to his film release. Yes, I did. When I saw the trailer, I mean, of course, I loved the trailer and its signature, Rohit Shetty. And I've had the pleasure of working with Rohit Shetty and, you know, creating one of my most memorable characters with him. But having said that, I think it's on its way to becoming a blockbuster. I think it has, you know, success written all over it. So I think right now, I think we're just focused on his film releasing, and then we'll figure out honeymoon and birthday and all after that. And you're turning producer. You're turning producer also. Yes. A very sensitive film. Please put his paper lightly. I think we'll talk about it when the time is right. I mean, of course, you know the film that I'm working on and who's directing it. We start working early next year. I think it's a story that... that needs to be told. It's a very, very important story. It's a true life incident, and hopefully good things will come out of it. Thank you. I don't know main kya kehna chahungi. Bacche ko lekar, I think I maybe they feel ke main bhi bachchi hu aur unse milti julti hu. Maybe that's why that I have this really strong connect with kids. But mujhe bahut khushi hoti hai jab bacche mujhe pasand karte hai, because kids are your most loyal audience. और जब आप उनसे मिलते हो, उनका प्यार इतना, मतलब यू नो, भरपूर है. दे जस्ट गिव यू सो मच अनकंडीशनल लव दैट इट फील्स रियली रियली नाइस. सो आई एम क्वाइट ग्रेटफुल. हाँ, पर आई मीन व्हाई नॉट, दे ऑल सच ब्यूटीफुल गर्ल्स एंड लाइक उन्होंने सब मुझे इतना वॉर्म्थ और इतना प्यार दिया है. सो आई ओनली वांट टू गिव लॉट्स ऑफ लव एंड वॉर्म्थ बैक. मैं इतना मिस नहीं करती हूँ, क्योंकि ये टाइम भी बहुत खूबसूरत है. एंड आई हैविंग लॉट्स ऑफ फन, और मेरे अंदर बचपना अभी भी है बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल से. आई थिंक कभी कभी वो यू नो द फैक्ट कि कुछ स्ट्रेस नहीं था और समर वेकेशंस मिलते थे, वो मतलब थोड़ा सा मिस कर रही हूँ अभी. जी, आज मैं बैक इन टाइम जा रही हूँ अपने परफॉर्मेंस के साथ. मैं अपने बचपन के डेज विजिट कर रही हूँ एंड आई एम गोइंग बैक टू स्कूल. रियली, हाउ ओल्ड इज शी? 8 इयर्स ओल्ड. ओह माय गॉड, दैट्स अमेजिंग. एंड यू लेट हर वॉच द फिल्म? That's lovely. Love you. Thank you.
You know, I take it very well, but I also feel very responsible because, like you said, they're children, they're very impressionable. So the way I conduct myself and the way and the things I say, I find it very important that I don't do anything wrong or wrong or wrong. I have a lot of mistakes. मतलब जीके वीके को लेकर बट आई थिंक द ओवरऑल पर्सनैलिटी आई वुड ऑलवेज वॉन्ट टू पुट आउट अ वेरी पॉजिटिव हार्ड वर्किंग एंड प्लेजेंट पर्सनैलिटी सो द किड्स कुड यू नो काइंड ऑफ लर्न फ्रॉम दैट. मेरे को सीनियर बना दिया प्लीज. आई एम नॉट अ सीनियर. आई मीन या आई हैव ग्रेजुएटेड बट सीनियर ग्रेजुएशन से सीधा सीनियर नहीं बनते. हाँ उनके या अम्मी आप अगर कहोगे तो हाँ सीनियर बट आई डोंट थिंक हमारे साथ ऐसा वाइब है. दे आर नॉट वेरी मच यंगर देन मी. मैं क्यों बताऊँ आप शाहरुख सर से पूछिए. नहीं मैं नहीं बता सकती. मैं बहुत बताऊंगी कलंक के बारे में कि 18 अप्रैल को रिलीज़ हो रही है अगले साल 2019. गली बॉय इज़ रिलीजिंग 14 February. गली बॉय इज़ बीन सेलेक्टेड एट बर्लिन फिल्म फेस्टिवल. ये ब्रह्मास्त्र रिलीज़ हो रही है क्रिसमस को. क्या साल होने वाला है अगले साल. हाँ क्या बोलूँ. स्वीकार कर लिया है. किस बात को स्वीकार करूँ. क्या सोशल मीडिया पे रिएक्ट किया. अरे फ्यूचर तुम लोग फ्यूचर में क्यों जा रहे हो. अभी प्रेजेंट में रहो. यू नो मेक मोस्ट ऑफ द मोमेंट. Stay in the moment. Future में देख. कलंक ने ब्रह्मास्त्र. No. Okay. Can I say something, guys? That's my face. जब मैं rest करती हूँ ना तो मेरा face ऐसा होता है. That's my face, my resting face. मैं बिल्कुल upset नहीं थी. I'm very happy and I'm a very happy person. But that's my resting face. Sadly, मैं क्या लोग मुझे नानी बुलाते हैं इस वजह से कि आप हमेशा नानी लगती हूँ. I always look frown, like I'm always frowning. But I wasn't upset at all. To be honest, like I don't want to talk about it and I'm feeling shy. But I love my father and anything he says is means obviously the world to me. But I don't want to talk about this right now. Yeah, but it's kind of making me feel shy. Okay, wishing all of you lovely, beautiful people a very, very happy new year. Kya karu? 2019, new year, new goals, new achievements. मैं रेजोल्यूशन ज़्यादा नहीं बनाती हूँ पर आई थिंक मेरा न्यू ईयर रेजोल्यूशन ये होगा. हाँ मैं मेडिटेशन कर रही हूँ तो आई वॉन्ट टू कंटिन्यू माई मेडिटेशन. मैं कोशिश करना चाहूँगी कि मैं वो मतलब जारी रखूँ. अब मैं जाऊँ यहाँ पे बैठ के शेयर मतलब चाय कॉफ़ी पी. आई कांट. अभी हो गया ना इतना. अभी रुको काफ़ी टाइम है. बाय. बहुत ही गौरी नैनिका. गौरी नैनिका ब्यूटीफुल ग्रेस. हैप्पी न्यू ईयर टू यू. हेलो. हाँ जी आइए. पहले तो हमारी पिक्चर रिलीज होने वाली है अगले साल जिसका नाम है कलंक. कलंक जी. तो मैं वरुण धवन सोनाक्षी सिन्हा आलिया भट्ट और अजय राय कपूर भी है यहाँ पर कहीं पे अभी बिजी है. अनबिलीवेबल. ऑलवेज आपको लग रहा है ऐसे. हाँ सबको लग रहा है. वरुण नहीं लग रहे. ग्लैमरस. मैं ग्लैमर नहीं. हाँ स्मार्ट स्मार्टी स्मार्टी पैंट. हाँ नहीं मैं ऐसे ही टाइम पास कर रहे हो. कर रहे हो हम दोनों परफॉर्म कर रहे हैं.
एंड आई एम रियली एक्साइटेड क्योंकि ये मेरा फर्स्ट टाइम है किड्स चॉइस अवार्ड्स में एंड ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि सब बच्चे हों ऑडियंस में तो मुझे तो बड़ा मजा आने वाला है एंड आई आ जा आ जा हेलो तो जैसे आप देख रही हैं सोनाक्षी की फैन फॉलोइंग काफ़ी टून्स बहुत प्यार करते हैं आ जा भाई आ जा कभी सब भाई हाँ जी क्या चल रहा है स्कैम मैंने कहा इसको ऐसी बकवास ना करें मैंने क्या कहा क्या कहा नहीं अरे गलत बात कुछ थी नहीं ना एक है वो आपको पता चलेगा थोड़े वक्त के बाद नो जेन्युइनली आई थॉट शी लुक वेरी प्रीटी सो आउट ऑफ लव यू कॉल ऑल प्रीटी गर्ल्स बारबी बेसिकली नो ओनली यू बिकॉज़ हमारा अरे हमारा रिश्ता है ना अच्छा क्या वो अप्रैल में पता चलेगा देखिए इनकी बातों में मत जाइए ये कुछ ऐसे ही बोल रहे हैं कुछ है नहीं एंड इनको बड़ा मजा आता है रूमर स्टार्ट करने में एंड अफवाहें फैलाने में तो डोंट लिसन आई एम 20 बट आई एम अ बेटर पर्सन देन हिम सो आई विल नॉट नो आई थिंक इट्स बहुत स्पेशल होता है बच्चों के साथ कनेक्ट करना परफॉर्म करना टून्स के साथ रहना जैसे या पावर रेंजर्स है या जितने भी बहुत बड़े टून्स हैं निकलोडियन के साथ दिस इज सेकेंड ईयर आई एम डूइंग इट तो बहुत स्पेशल है मेरे लिए एंड यू हैव अ लाइव क्राउड बच्चे लाइव होते उधर वो लोग चिल्लाते रहते चिल्लम चिल्ली होती है बच्चों से तो बहुत मज़ा आता है लाइव बच्चों के लिए परफॉर्म करने में फिलहाल तो अभी नहीं है प्लान फिलहाल तो अभी बस काम में ध्यान देने का प्लान है गोइंग टू शूट द क्लाइमैक्स ऑफ कलंक तो बस उसी के जोन में हम लोग आप कुछ बोलना चाहते हैं आपको मौका नहीं मिल रहा है खुश खुल के बोलिए रोहित की बेटे नहीं है बेटी है किसमें नहीं आई थिंक आई हैव जस्ट हैड अ नीस मेरे लिए बहुत स्पेशल होता है इट्स एक्चुअली गुड क्वेश्चन क्योंकि यहाँ बच्चों के लिए आए हम लोग तो इवन यू हैव अ नेफ्यू बट इट्स द बेस्ट फीलिंग इन द वर्ल्ड इट्स द बेस्ट फीलिंग इन द वर्ल्ड जब भी आपके फैमिली में भी कोई बेबी आता है It just changes everyone and you realize कि मतलब बच्चे सच्ची में भगवान का एक गिफ्ट होता है Yes, Happy New Year! Happy New Year, guys! Happy New Year, guys, everyone! Happy New Year! Okay, just want to wish everyone a Merry Christmas and a very Happy New Year to all of you. Thank you, guys. Thank you, guys. Good evening, good evening. Yeah, I'm hosting the show and I'm really looking forward to the show. I'm really excited. It's Nickelodeon's Kids' Choice Awards. और मतलब किड्स में इस बार सोनू डिटो की बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग आई है तो आई एम रियली एक्साइटेड ये कपड़े जो उधार के कपड़े हैं उधार के कपड़े काजिम और प्रियंका के हैं मारो ना मेरे कपड़े ये उतार She gets more credit. Yeah. And whenever you go for outdoor wedding, Kazim gets his wife. He doesn't get his wife. We are really looking forward to the show. Kazim and Priyanka. And Priyanka. I'm performing also, so I'm really looking forward to it. यार बचपन में Power Rangers कूदते फिरते ज़्यादा थे. आज खड़े हुए हैं तो मतलब ज़्यादा ताज़ी नहीं हो रही है. पूछिए आदाब जी नहीं आई एम जस्ट हियर टू वॉच जी बिल्कुल मेरे ख्याल से बच्चे एक बहुत ही बड़ा हिस्सा है हमारे ऑडियंस का और बच्चों के लिए कंटेंट बनाना हमारे लिए आई थिंक बहुत ज़रूरी है क्योंकि ना सिर्फ
बच्चों को वो एंटरटेन करता है कंटेंट फिल्में टीवी शोज, लेकिन उन्हें सिखाती भी हैं और वो हमारी आने वाली पीढ़ी हैं। ज़्यादा साल नहीं हुए जिससे पहले, मैं भी बच्चा ही था कुछ साल पहले, तो मैं समझ सकता हूँ कि कितना इन्फ्लुएंस होता है फिल्मों से, हमारे आइडल्स से। सो आई थिंक इट्स वंडरफुल दैट किड्स गेट टू चूज देयर फेवरेट्स एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर। I don't think he made a joke. I think he was very seriously asking questions, but that's what he does. He puts everyone under the scanner, and that's the kind of show that is. So you want to clarify something on that? No, nothing at all. I spoke to Karan about it. The episode will be out soon, so look out for that. Meera Kapoor is my sister-in-law. I think you mean Meera Nair. Yeah. I promise you, she's not doing any films anytime soon, as a director especially. The question was what exactly? Ma'am, I'm actually not in the position. I can't take prerogative to make any announcements. When the time is here, I will definitely make an announcement from my side. But foremost, of course, the producers will take that forward. So I don't want to say anything that I can't take the prerogative. Bas. How am I supposed to take it? अगर आपकी ये राय है then I'm very happy that kids enjoy it. I mean kids should enjoy singing and dancing. And dancing is something I've been doing since I was a toddler. I can't even remember when I started dancing. So I'm very happy to be able to share that with adults and kids alike. Hopefully I'll get an opportunity soon to entertain kids even more with my dancing and acting. So I'm looking forward to that. Hopefully soon, pray for it. हम दोनों SpongeBob SquarePants देखते हैं जी, तो मुझे एक एक्सक्यूज़ मिलता है आयल के बहाने कार्टून देखने का। अगर अकेला देखूंगा तो लोग थोड़ा जज करेंगे, बट आयल के बहाने मैं भी कार्टून देख लेता हूँ जी। तो काफ़ी हम कार्टून देखते हैं साथ में, जब भी मेरा उसका टाइम होता है तो यूजली मदर स्ट्रिक्ट होती हैं और अर्पिता उसको एक कुछ आज देती हैं कार्टून देखने के लिए, मैं उसको हमेशा अलाउ करता हूँ। और SpongeBob मेरा फेवरेट है, वो निकलोडियन के थोड़े इंटरनेशनल कार्टून भी देखता है, पॉप अटोल भी देखता है। टुडे ही इज़ वेरी हैप्पी कि फाइनली मुझे निकलोडियन में आने का मौका मिला। जी जी, व्हेन आई वाज स्मॉल मैं काफ़ी स्पोर्ट्स में काफ़ी था, मैं फुटबॉल खेलता था, बट कार्टून्स काफ़ी देखे हैं। आई थिंक जब मैं निकलोडियन आया था, दैट वाज वन ऑफ द फ्यू कार्टून्स चैनल जहाँ पे पूरा दिन आप कार्टून देख सकते थे। एज अ चाइल्ड मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ थी कार्टून्स देखना और अलाउ करना। सो आई एम वेरी हैप्पी दैट आई एम हियर टुडे। जी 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 जी, वेल मैंने ट्विटर से एग्जिट इसलिए लिया क्योंकि एक छोटा सा हादसा हो गया था ट्विटर पे। मुझे लगता है सोशल मीडिया एज अ प्लेटफॉर्म जहाँ पे हम बहुत प्यार और काइंडनेस से एक दूसरे से बात कर सकते हैं। किसी का भी ओपिनियन है, पॉजिटिव या नेगेटिव, हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए, बट किसी के ओपिनियन के लिए किसी आदमी की इंसल्ट करना ज़रूरी नहीं है। और मैं इस बात के लिए अग्री नहीं करता हूँ कि किसी लेडी को पब्लिक प्लेटफॉर्म पे इंसल्ट किया जाए, और ऐसा मेरे किसी मेरे अकाउंट को जो फॉलो करते हैं उन्होंने किया है, उससे बात से मुझे सही नहीं लगा। आई डोंट थिंक सो इट्स रिक्वायर्ड। सोशल मीडिया इस जहाँ से हम कनेक्ट कर सकते हैं लोगों के साथ, इट शुड नॉट बी मीडियम जहाँ पे लोग लड़ें या एक दूसरे से गंदी बातें करें। दैट्स रीज़न मैंने ट्विटर से एग्जिट किया। जी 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 जी, नहीं आई एग्री कि आप मुझे करिए, आई हैव डिसाइडेड टू बी ऑन अ प्लेटफॉर्म, आप मुझे क्रिटिसाइज करें, प्यार दीजिए, वट एवर इट्स इंटाइटल, बट किसी और के ओपिनियन को डिस मत कीजिए। और आपको कुछ भी करना है वो प्यार से कर सकते हैं, यू कैन क्रिटिसाइज विद लव, यू कैन प्रेज विद लव, बट नॉट इंसल्ट समवन। आई थिंक दैट्स नॉट रिक्वायर्ड। हेलो, यस सी टुडे आई एम जस्ट हेयर टू बी अ पार्ट ऑफ दिस नाइस अवार्ड शो। यूजली माई सन ऑलवेज टेल्स मी नॉट टू लीव द हाउस, ही सेज पापा डोंट गो, स्टे विद मी। टुडे आई टोल्ड हिम पापा इज गोइंग फॉर निकलोडियन, सो ही इज़ वेरी हैप्पी।
You know, it's one of his favorite channels, and he's very happy to finally see me. So today I am just here so that my son could see me on Nickelodeon. जी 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 वेल आई एम लकी सर. मैं बहुत खुश हूँ कि सब लोग इस गाने को सुन रहे हैं, इस गाने पे परफॉर्म कर रहे हैं और काफ़ी अलग अलग सेलिब्रिटीज़ भी कर रहे हैं. जी अगर अंबानीज कर रहे हैं मेरे गाने पे डांस, सो नथिंग लाइक इट. आई एम वेरी हैप्पी. आई वुड लाइक टू थैंक देम. थैंक यू फॉर मेकिंग माई सॉन्ग पॉपुलर. जी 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 आई हैव डन वन रोमांटिक फिल्म. आई वॉन्ट टू एक्सपेरिमेंट विद द काइंड ऑफ सिनेमा आई एम डूइंग. आई डोंट वॉन्ट टू बी कैटेगराइज इन वन सर्टन रोल, एंड आई फील दिस इज अ वे आई एम एक्सपेरिमेंटिंग हाउ आई लुक इन डिफरेंट डिफरेंट यू नो विद द बियर्ड विद नॉट बियर्ड एंड द रेस्ट ऑफ द फिल्म द अदर फिल्म्स दैट आई एम डूइंग इन दोज फिल्म्स आई नीड अ बिट ऑफ अ स्टबल बिट ऑफ अ मोर रगेड लुक. सो जस्ट एक्सपेरिमेंटिंग फॉर दैट. जी बात हो रही है, वी डेफिनेटली इन टॉक्स एंड डेफिनेटली दिस फिल्म्स आर हैपनिंग इंशाल्लाह विद गॉड्स ग्रेस एवरीथिंग शुड हैपन. थैंक यू थैंक यू जी थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू. बचपन में वी मी एंड माय ब्रदर हम सब मिलकर के आई यूज्ड टू वॉच डोरा द एक्सप्लोरर और डोरेमोन पिकाचू. सो ऑल दीज माय फेवरेट शोज. गेम मारियो आई यूज्ड टू प्ले अ लॉट. माय ड्रेस या माय ब्यूटीफुल ड्रेस इज बाय अदा मलिक एंड शी इज अ अमेजिंग डिजाइनर. आई एम प्रेजेंटिंग टुनाइट. या इट हैज टू बी आई थिंक द मोस्ट फेवरेट एक्टर हैज टू बी वरुण धवन. He is my favorite also. And the New Year's time, you mean to say wishes? Yeah, I'm going to celebrate New Year with my family and friends, yeah. To all the viewers for the New Year? Yeah, to all the viewers, wishing you all a very happy New Year and Merry Christmas. सबसे पहले आई लव किड्स. मुझे किड्स बहुत बहुत ज़्यादा पसंद हैं. आप जैसे आप देखेंगे इन माय लाइक इंस्टाग्राम और फेसबुक आई जस्ट इन्जॉय माय मोमेंट विद किड्स. एंड एक फिल्म थी आमिर खान सर की तारे ज़मीं पर, तो वो मेरी मोस्ट फेवरेट फिल्म है अभी तक. आई थिंक इट वॉज अ ब्यूटीफुल फिल्म जो किड्स पर थी और बहुत ही अमेजिंग फिल्म थी.